नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हां, चक्र फूल के चक्कर में फंसकर ये 12 रोग टेकते हैं अपने घुटने। जरूर जानिए इसके चमत्कारिक फायदों के बारे में। जी हाँ, भारतीय मसाले स्वादिष्ट और खुशबूदार होने के साथ साथ स्वास्थ्य गुणों से भी भरे हुए होते हैं। इन्हीं में से एक मसाला चक्रफूल है। बेशक आपने इस मसाले का ज़्यादा नाम न सुना हो, लेकिन इसके स्वास्थ्य लाभों के बारे में जानकर यकीनन हैरान हो जाएंगे। चक्रफूल सूजन और जोड़ों के दर्द से राहत दिलाने में सहायक है। यह मसाला गरम मसाला पाउडर का एक मुख्य घटक है। दक्षिण भारत के व्यंजनों में इस मसाले का काफ़ी प्रयोग किया जाता है। स्टार एनिस में ऐसे तत्व होते हैं जो बैक्टीरिया, यीस्ट और फंगस इत्यादि को मात देने में आगे होते हैं। लोग स्टार एनिस को फ्लू भगाने के लिए प्रयोग करते हैं, क्योंकि इसमें एक प्रकार का एसिड पाया जाता है जो शरीर के रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ावा देता है। माँ शिशु के लिए चीन की पारंपरिक चिकित्सा के अनुसार चक्रफूल की चाय या इससे दूध में मिलाकर पीने से स्तनपान कराने वाली महिलाओं में दूध का उत्पादन बढ़ता है। इसमें मौजूद एनेथोल से महिलाओं का हार्मोनल हेल्थ बेहतर होता है। अच्छी नींद दिलाने में भी ये बेहद सहायक होती है। चक्रफूल में दर्द दूर करने वाले गुण होते हैं, जिस वजह से ये अच्छी नींद दिलाने में सहायक है। सोने से पहले इसे दूध में मिलाकर पीने से नींद अच्छी आती है। गठिया से बचाने में भी ये बहुत ही सहायक साबित होती है। चक्रफूल के तेल से मालिश करने पर पीठ और जोड़ों के दर्द से राहत मिलती है। इसके अलावा इसके पाउडर को जैतून और नारियल के गर्म तेल में मिलाकर मालिश करने से भी आराम मिल जाता है। ब्रोंकाइटिस यानी कि अस्थमा और खांसी से राहत दिलाने में सहायक होती है। एक अध्ययन के अनुसार चक्रफूल में एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं। ये बैक्टीरिया के कारण होने वाले रोग ब्रोंकाइटिस या अस्थमा और खांसी जैसी बीमारियों से बचाने में सहायक होती है। फंगल इन्फेक्शन में सहायक। जी हाँ, कोरियन जर्नल ऑफ मेडिकल माइकोलॉजी में छपी एक रिपोर्ट के अनुसार चक्रफूल में एंटी फंगल गुण होते हैं जो स्किन को कैंडिडियासिस जैसे इन्फेक्शन से बचाने में सहायक हैं। इसके अलावा ये मुंह और गले के इन्फेक्शन से भी बचाने में मदद करता है। कैंसर सहित कई रोगों से बचाने में भी ये बहुत ही सहायक है। स्कूल ऑफ बायोकेमिस्ट्री के डॉक्टरों का कहना है कि चक्रफूल में एंटीऑक्सीडेंट होने के कारण ये मसाला हार्ट डिजीज, डायबिटीज और कैंसर जैसे खतरनाक बीमारियों के लिए जिम्मेदार फ्री रेडिकल्स को रोकने में सहायक है। पेट फूलना से राहत दिलाने में सहायक। चक्रफूल पाचन में सहायता करने, पेट फूलने और सूजन जैसी समस्याओं से निजात दिलाने में सहायक होते हैं। इसे दूध या पानी के साथ उबालकर पीने से लाभ होता है। इसके अलावा ये शिशुओं के पेट दर्द को कम करने में भी सहायक है। फ्लू से बचाने में कारगर। चक्रफूल में सिकमिक एसिड होने की वजह से इसमें एंटीवायरल गुण होते हैं, जिस वजह से यह फ्लू एवं बुखार से बचाने में सहायक है। पाचन क्रिया को ये ठीक करता है। स्टार एनिस शिशु तथा वयस्क दोनों के पेट के लिए अच्छा है। छोटे बच्चों में आंत्र या दर्द और पेट फूलने जैसी समस्या तथा बड़ों में अपच, उल्टी, सूजन और पेट में ऐंठन की तकलीफ से राहत दिलाता है। ये एंटीसेप्टिक गुणों से ये भरपूर होता है। एनिस के तेल में एंटीसेप्टिक गुण बहुत ज़्यादा होते हैं, इसीलिए इसे घाव को ठीक करने और चोट के दर्द को सही करने के लिए लगाया जाता है। मौखिक स्वास्थ्य के लिए। जी हाँ, यह मसाला मुंह की गंध रोकने के लिए कारगर है। एनिस की चाय बहुत ही अच्छा माउथ वॉश बन सकता है और मुंह से बैक्टीरिया का नाश कर सकता है। अरोमा थेरेपी के लिए। जी हाँ, एनिस का खुशबूदार तेल तन मन को अंदर से ताज़ा कर देता है, इसीलिए इसे अरोमा थेरेपी के लिए प्रयोग किया जाता है। यह चिंता, अवसाद, रजोनिवृत्ति की समस्याओं, खांसी और ब्रोंकाइटिस को ठीक करने में मदद करने के लिए अरोमा थेरेपी में प्रयोग किया जाता है। तो देखा दोस्तों आप सभी ने कि आप सभी के लिए कितना लाभकारी साबित होता है ये। अगले एपिसोड में जब आप सभी के साथ जुड़ेंगे तो एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी लेकर के उपस्थित होंगे आप सभी के लिए। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।